Good morning, everyone, and welcome to my channel, Sociology Club. Myself, Dr. Huma Hassan, and I'm Faculty of Sociology and Anthropology. In today's lecture, I'm going to reflect on that why one must take sociology as an optional for UPSC and what can be the strategies to cover up the syllabus, the tips, and also I'm going to tell you that how subject matter of sociology can help you in other paper as well, like in essay, in GS paper 1, also in ethics, and somewhere some portion can be actually covered if you have taken sociology in paper 2 and in paper 3. So let's start our lecture today. Why sociology and for whom? This is a general question which one must take and understand before you should decide that this is a subject, sociology, which you are going to take for your UPSC journey as an optional subject. There are various myths about sociology, and there is also some over-exaggerated points for the subject. The common myth for sociology is that it is very easy subject. Most of the topics which is being written in the syllabus, generally aspirants have a lot of information about that. This is a basic, I would say, a challenge when aspirants take sociology as an optional. There are various topics in which students feel that they already have knowledge about these topics because it is stemming out of common sense understanding. For instance, you will see social stratification, in which inequalities, social mobility, caste system, racism have been discussed. Also, you have topics like marriage, religion, feminism, and what happens is that generally we all, being a member of the society, are well aware of these issues. That makes students believe that this subject is quite easy. I will not deny the fact that yes, if you study this subject in a systematic manner, in a sociological manner, you may find this subject really easy and also very scoring. Here everyone has to apply common sense understanding as well. This is an optional subject and it has some subject matter. It also has theories, and we need to write and understand sociology in a sociological manner and not in a general science or in a general knowledge manner. So, the reason whom sociology for, I would say that when you decided that yes, sociology is an option you need to take, it's fine, it's totally good, and you must think that yes, this is a subject in which you also have to put your efforts. Do not go with this established myth. Syllabus is easy. Syllabus is easy to cover. Everything becomes easy with your efforts. Syllabus can be covered with systematic and with consistency in your efforts. The table should be, timetable should be precise. You must follow that. There should be planners. And in that planners, you must have 15 days goals and 1 month goals to achieve. Anything can be achieved if we systematically plan that. So the answer for my first part of the question, why sociology and for whom, is very much clear that in this backdrop, I like to say, sociology, yes,
it seems that the subject or the topics which is being there in UPSC syllabus is familiar to us. We need to understand in a sociological manner, I repeat, and sociology can, for anyone who take this subject seriously, who do not have any preconceived notion about the topic, take this subject as seriously as you will take any other optional subject. If you do not have that fear in your mind that you do not know this subject, probably you will not give your 110%, or probably you would become more overconfident, or your expectation, which generally I always encountered when I teach this subject to the aspirants, since they know that everything is being there in the paper 1 and specifically in paper 2, it is more of social issues and social problems in India. Students do believe that it is very easy subject, and because of that repercussion, they feel that they get confused when they read thinkers, when they read in a sociological manner. Data reveals that those aspirants who do well in paper 1 somehow are not able to do good in paper 2. What is the reason for that? If you see paper 2 syllabus, it talks about history of India, it talks about social movements in India, it talks about colonial power in India, it talks about village studies, caste system in India, Jajmani system in India, women in rural society, agrarian social structure, urban social structure. It talks about social changes in India. It talks about globalization and its impact in India. That seems that it is a common topic, again I am saying, because of which aspirants write in a very generic manner. They don't quote sociologists, they don't quote case studies of sociology, they don't quote examples in a sociological manner. Paper 2 is basically applied sociology. An answer must come from the subject matter of sociology. It is not GS paper 1 where you are supposed to write your answers and viewpoints on social issues in India. And you are neither writing an essay paper. So I would say that be serious about sociology and do not have false illusion in your mind that it is going to be really easy. As compared to other topics or other, you can say, the general topics, social issues or world issues, you can have your opinion in your answers. But that should be supported with evidences. That should be supported with scientific reports. This is what you needed to, even when you say something out of your own understanding. So you must also support your opinion and analysis with some facts. And that makes your answer scientific. Another point I would say that when you have got clarity that these are the things in which you need to work on, you must divide and frame your mindset towards your optionals in this manner, which you can see on your screen. For example, you should know introduction to the sociology. So what is the root of the subject? What is concept? What it demands? What is the outcome? Why entering into the subject is difficult? Myths and facts I've already discussed.
This should be the first approach. Do not take whatsoever given to you by anyone, be it your serious, be it any educator, be it any written material for any subject. We all are grown up and we have our individual minds. We have our critical abilities to think. This is what sociology is telling us, that human beings are critical beings. We are intellect beings. That's why we have culture. When human species got evolved biologically, and then when they become Homo habilis is the evolution stage where human beings have started using stone tools. Why human beings have made stone as their tools? This is what you need to think. Because human beings are the weakest creature. We do not have that sharp claws. We do not have sharp, teeth. Hamare daant itne nukile nahi hai. Hum itna fast nahi bhag sakte for hunting and gathering. So, hum apna dimag istemal karte hai. और दिमाग इस्तेमाल करने के बाद हमने एक स्टोन उठाया, इंसान ने एक स्टोन उठाया, दूसरा स्टोन उठाया, हैमर बना के उसमें से फ्लेक्स निकाले और उसको बहुत नोकीला करके एक छोटे से टूल से हम बड़े बड़े जानवर को भी मार के खा सकते थे और खा सकते हैं अभी भी ऐसी बहुत ट्राइब्स हैं जो कि हंटर एंड गैदरर की तरह अपनी जिंदगी जी रहे हैं. हमें मिथ्स एंड फैक्ट्स को अच्छे से समझ लेना चाहिए. तो जो कुछ भी हमें दिया जाता है इस इंडस्ट्री में, लोगों से, सीनियर से, जूनियर से, उसको एक बार ही इन्वेस्टिगेट कर लेना चाहिए. जैसे मैंने अभी आपको एक एग्जांपल बताया होमो हैबिलिस का, उससे ये प्रूफ होता है कि हम ह्यूमन स्पीशीज हैव इंटेलेक्ट abilities. Then some book list reference. It is very important to see syllabus. Syllabus आपको देख लेना चाहिए. Syllabus को आप तभी समझ सकते हैं जब आपको पता है previous year questions. So this is very important. कुछ strategy and tips के बारे में भी मैं बात करूंगी. Social thinkers, answer writing, plus जब आप sociology पढ़े, अपने सब्जेक्ट्स को सिलेबस को कवर अप कर रहे हैं, तो आंसर राइटिंग्स भी समझते हुए चलिए. सेवन सीज ऑफ आंसर राइटिंग. मैं हमेशा अपने एस्पिरेंट्स को बताती हूँ कि किस तरीके से आप आंसर राइटिंग लिखना चाहिए और आंसर राइटिंग में फोकस करना चाहिए. कोई भी चीज आप अचीव नहीं कर सकते उसमें अगर प्लानिंग नहीं है और उसमें अगर इम्प्लीमेंटेशन नहीं है. बहुत सारा आज की प्रॉब्लम क्या है, टुडे वी आर लिविंग इन अ इंफॉर्मेशन सोसाइटी. आज के लिए, आज की जनरेशन के लिए, आज जिस दौर में हम हैं, वहां पे इंफॉर्मेशन की कमी नहीं है. प्रॉब्लम तो है सही इंफॉर्मेशन की, सही नॉलेज की. पहले नॉलेज अचीव करने के लिए, समझने के लिए बहुत पढ़ना होता था, बहुत दूर दूर लाइब्रेरी जानी होती थी. अब सारी बुक्स हमारे हाथों में है थ्रू मोबाइल फोन्स. इतनी सारी इंफॉर्मेशन, इतना सारा नॉलेज, तो और हम लोगों को अवेयर होने की जरूरत है कि क्या सही इंफॉर्मेशन है और क्या सही इंफॉर्मेशन नहीं है. Conceptual understanding of the discipline. इसमें आपको समझना है sociology में आप क्या पढ़ते हैं. जो आपका syllabus है उसमें हर एक topic का कुछ underlying assumptions होती हैं, कुछ concepts होते हैं जो कि common होंगे आपके topic 1 से लेके paper 2 के topic end तक. इन सोशियोलॉजी यू नीड टू अंडरस्टैंड जो भी आपका इंफॉर्मेशन या नॉलेज आप
अपने समाज को समझने के लिए बनाते हैं वो होना चाहिए एक्यूरेट, वो होना चाहिए फ्री फ्रॉम प्रिजुडिसेस, फ्री फ्रॉम एनी सॉर्ट ऑफ प्रिजुडिसेस एंड मिसकंसेप्शन. सो व्हाट इज सोशियोलॉजी, क्या कॉन्सेप्ट है सोशियोलॉजी का, इस पर थोड़ी चर्चा कर लेते हैं. शुरुआत में ही मैंने आपको बताया कि क्यों एस्पिरेंट्स को लगता है कि सोशियोलॉजी बहुत इजी सब्जेक्ट है, बिकॉज ऑफ इट टॉपिक्स. इसी तरीके से जब हम अपने समाज में रहते हैं, हम इंट्रैक्ट करते हैं समाज की बनाई हुई कस्टम्स, इंस्टीट्यूशंस. जब मैं इंस्टीट्यूशंस का नाम लेती हूँ तो इंस्टीट्यूशन से आप समझिए मैरिज, जो शादी की प्रथा है, ये एक इंस्टीट्यूशन है, हम इस पे एंटर करते ही हैं. धर्म, रिलीजन, परिवार, फैमिली, पॉलिटिक्स, कल्चर, इकोनॉमिक्स, इन ये सारे हमारे पास एक कुछ इंस्टीट्यूशंस हैं जिनसे इंसान इंट्रैक्ट करता है. जब हम समाज में रहते हैं, बहुत सारी तरीके की हमारे पास चीजें अवेलेबल होती हैं जिससे वी ट्राई टू मेक सेंस ऑफ आवर सोशल वर्ल्ड. बायोलॉजिकली इफ यू विल सी, ह्यूमन बीइंग्स हैव दिस टेंडेंसी टू ऑब्जर्व. आप चाहो या ना चाहो, आप ऑब्जर्व करते हो. जब हम ऑब्जर्व करते हैं, वी थिंक, एंड व्हेन वी थिंक वी ट्राई टू पुट दैट इनटू आवर रिचुअल्स. जो भी हम सोच रहे होते हैं वो हमारे एक्शंस में आता है. जब वो हमारे एक्शंस में आता है तो वो हमारे एवरीडे लाइफ्स में इनकॉर्पोरेट हो जाता है. धीरे धीरे वो हमारे लिए एक सच बनता है. इस बात को, ये बहुत एब्स्ट्रैक्ट बात है लेकिन ये पूरी सोशियोलॉजी को डिफाइन कर देता है, इसी को आई एक्सप्लेन. सोशियोलॉजी इज बेसिकली अ सब्जेक्ट मैटर इन विच वी आर अंडरस्टैंडिंग सोसाइटी इन अ साइंटिफिक मैनर. व्हाट वी डू, सोशियोलॉजी टेल्स अस, इट टेल्स अस हाउ वी डू, why we do, what is the importance of the things which we do. As we know that human beings are social animals, they live in a group. जब हम एक ग्रुप में रहते हैं तो automatically rules and regulations भी बन जाते हैं, कुछ rituals और customs भी बन जाते हैं, कुछ norms बन जाते हैं जो हम फॉलो करते हैं, जिसके वजह से हम एक ग्रुप में रह सकते हैं. अगर सोशियोलॉजी को मैं डिफाइन करूं तो सोशियोलॉजी इज इनडीड स्टडी ऑफ माइक्रो एंड मैक्रो एस्पेक्ट्स ऑफ सोसाइटी. माइक्रो की जब मैं बात करती हूं, इट्स लाइक एवरीडे लाइफ. एवरीडे लाइफ हाउ ह्यूमन बींग्स मेक कम्युनिकेशन विद ईच अदर, देयर एक्शंस, एवरीडे एक्शंस. कैसे पता हमें कि जब हमें फैमिली में रहना है तो ये मदर है, ये फादर है, हम चिल्ड्रन की कैटेगरी में है, फिर हमें मैरिज इंस्टीट्यूशंस में आना है, फिर हमें फैमिली की कुछ ऑब्लिगेशंस है उनको फॉलो करना है. अगर हम ट्राइबल सोसाइटीज में भी रहते हैं जिनको, जो आइसोलेशन में है, बहुत सारी ट्राइब्स हैं हमारे इंडिया में ओवरऑल, खासी ट्राइब्स, मुंडा ट्राइब्स, औरोन ट्राइब्स, संतल ट्राइब्स, ये सारे जितने भी ट्राइब्स हैं वो एक आइसोलेशन में रहते हैं, उनको कॉमन
जो डे टू डे लाइफ में हम देखते हैं, जो अपने रूरल सोसाइटी में हम देखते हैं, जो हम अपने अर्बन सोसाइटीज में जो इंफ्रास्ट्रक्चर देखते हैं, जो मैकेनिज्म देखते हैं, वो इंडिजीनियस सोसाइटी में या ट्राइबल सोसाइटीज में आदिवासी की जिंदगी में नहीं है, लेकिन फिर भी उनके यहाँ भी मैरिज होता है, रिलीजन होता है, उनकी भी एक इकोनॉमिक सिस्टम होती है, उनकी भी पॉलिटिकल सिस्टम्स होती हैं। ये सिस्टम हर जगह है, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि सोशियोलॉजी इज माइक्रो एंड मैक्रो दोनों स्टडी। सो ये सिस्टम इज यूनिवर्सल। तो एक पैटर्न है जो सोशियोलॉजी पढ़ने की कोशिश करता है और इसी पे अपनी थ्योरी बनाते हैं। सोशियोलॉजी में एक बहुत ब्रॉडर कॉन्सेप्ट है रिफ्लेक्सिव सोशियोलॉजी का। रिफ्लेक्सिव सोशियोलॉजी में क्या होता है, जब हम थ्योरी बनाते हैं, जब हम अपने समाज को समझने की कोशिश करते हैं और थिंकर्स उसको पे रिफ्लेक्ट करते हैं, क्या हमने जो थ्योरी बनाई है वो कितनी वैलिड है, वो कितनी यूनिवर्सल है, वो कितनी जनरल है, उसमें क्या प्रॉब्लम्स हैं और उसके क्या सॉल्यूशंस हो सकते हैं। सोशियोलॉजी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको क्रिटिकल बनाता है। सोशियोलॉजी आपको बताता है कि समाज में जो कुछ भी आप देख रहे हैं उसके दो फेसेस हैं, जो एक वो दिखता है विच इज अपेरेंट टू अस एंड विच इज हिडन टू अस। सो व्हाट इज हिडन, व्हाट इज दैट मीनिंग विच अपीयर्स टू अस। सो सोशियोलॉजी आस्क अस टू बिकम क्रिटिकल। इट सेज दैट डू नॉट टेक थिंग्स फॉर ग्रांटेड। यही है सोशियोलॉजी का सब्जेक्ट मैटर। जैसे मैंने आपको बताया, अगर मैं इसको सोशियोलॉजिकली टेक्सचुअल वे में डिफाइन करूं, सोशियोलॉजी स्टडीज पैटर्न्स ऑफ सोसाइटी। दैट पैटर्न्स मूव्स फ्रॉम मैक्रो टू माइक्रो, ऑल्सो फ्रॉम माइक्रो टू मैक्रो। मैरिज, रिलीजन, पॉलिटिक्स, इकोनॉमिक्स, ऑल दिस इंस्टीट्यूशंस आर वेरी इंपॉर्टेंट एंड एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ एनी सोसाइटी, चाहे वो आदिवासी की जिंदगी हो, चाहे वो रूरल सोसाइटी हो या अर्बन सोसाइटी हो, ये इंस्टीट्यूशंस आपको दिखेंगे। लेकिन तो ये यूनिवर्सल है, हर समाज में, वेस्टर्न सोसाइटीज में, हर कंट्रीज में आपको ये इंस्टीट्यूशंस मिलेंगे। आप जब पैदा होते हैं तो आप एक फैमिली में ही पैदा होते हैं। अगर फैमिली फिर डाइवर्स है, एक तरीके की फैमिली नहीं होती है। आजकल हमारे पास सिंगल मदर सिंगल फादर की फैमिली भी फैमिली कहा जाता है। सेम सेक्स की फैमिलीज में भी अगर बच्चे हैं तो वो भी फैमिली ही कहलाती है। फैमिली हमेशा से थी। जब हम इंटेलेक्चुअल बींग्स बने, हमने ये धीरे धीरे रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए कि अगर हम शादी करेंगे तो इस तरीके से कुछ रिचुअल्स हम फॉलो करेंगे। हर ट्राइब्स ने, प्रिमिटिव सोसाइटीज ने इन सारे इंस्टीट्यूशंस में कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए। जैसे जैसे सोसाइटी इवॉल्व करती गई, जैसे जैसे हम एक बैंड से, तो क्या होता है, हम मूव कर रहे हैं। ओके, सो फॉर एग्जाम्पल वी आर बैंड, हम एक बैंड है। बैंड मतलब कुछ फैमिलीज एक साथ, एक फैमिली दो फैमिली एक साथ रह रही है। ओके, जब हम बैंड बनते हैं फिर हम एक, यू कैन से क्लैन बनते हैं, क्लैन से एक फैक्ट्री, फैक्ट्री से मोइटी, एंड देन फाइनली ट्राइब्स। ये कुछ, तो ये इवोल्यूशन है सोसाइटी का। इसमें लोग जुड़ते रहते हैं, तो पहले कुछ फैमिली हंटर एंड गैदरर्स एक साथ खाने के लिए इधर उधर दौड़ती है, रहती है। फिर ये फैमिली इंडिविजुअली बड़ी होगी, इसमें कुछ लोग होंगे और ज्यादा ऐड होंगे, जनरेशन टू जनरेशन यहाँ पे ऐड होंगी, जनरेशन टू जनरेशन यहाँ पे ऐड होगी। फिर हम क्लैन बनेंगे, फिर क्लैन से हमारा ग्रुप और बनेगा, फैक्ट्री, फिर मोइटी, फिर ट्राइब्स। इस तरीके से हम इवॉल्व करते हैं। तो जैसे जैसे हमारा सोशल सर्कल बढ़ रहा है, जैसे जैसे हमारे ग्रुप में और लोग जुड़ते जा रहे हैं और कुछ लोग मरते हैं,
उनकी भी रिचुअल्स, उनकी भी अंडरस्टैंडिंग हमारे साथ रहती है। इसी को हम कस्टम्स कहते हैं, वैल्यूज कहते हैं। पहले जमाने में ऐसा तो नहीं था कि हम लोगों को, वी वर बॉर्न एंड वी न्यू दिस एबिलिटी टू राइट। फोक कल्चर, फोक नॉलेज से ही हमारे पास रिटन नॉलेज आई है। ये है बेसिक अंडरस्टैंडिंग द रूट्स ऑफ सोशियोलॉजी। अभी जो मैंने डिस्कस किया है उसमें मैंने आपको बताया है रूट्स ऑफ सोशियोलॉजी। नाउ आई नीड टू टेल यू द सब्जेक्ट मैटर ऑफ सोशियोलॉजी। सोशियोलॉजी इज इंडीड अ 19th सेंचुरी, और यू कैन से इट इमर्ज इन द एंड ऑफ 18th सेंचुरी ड्यू टू द चेंजेस इन structures of society which came basically because of industrialization and also the political changes which flourished in Europe. So this is the one thing you will see, that it is a 19th century product or 18th century product. 18th or 19th century इसलिए बहुत important है समझने के लिए, हुआ क्या ऐसे जिसके वजह से सोशियोलॉजी, जिसको क्वीन ऑफ ऑल द डिसिप्लिन्स भी कहा जाता है, इमर्ज्ड हुई। सोशियोलॉजिकल थिंकर्स या फिलोसोफर्स ने सोचा कि हमें एक ऐसा डिसिप्लिन चाहिए जो कि हमें हेल्प करे। हेल्प किस में करे? सोशल प्रॉब्लम्स विच वॉज एसोसिएटेड विद इकोनॉमिकल, you can say religious and all other institutions got affected by something which was happening in 18th and 19th century. तो वो something क्या है? तो जो feudal structure था समाज का, वो collapse हो रहा था, वो टूट रहा था और new capitalist system emerged हो रहा था, जिसके वजह से बहुत chaos थी। thinkers like Karl Marx, August Comte, Herbert Spencer, thinkers like Karl Marx, Karl Marx से पहले आप कह सकते हैं Herbert Spencer, August Comte, Emile Durkheim, जिनको contribution sociology में काफी heavy है, Max Weber, Zimmel, इन सब ने इसको और इस डिसिप्लिन को इमर्ज करा। ये सारा डिस्कशन हम करेंगे टॉपिक वन में, मॉडर्निटी, सोशल इमर्जेंस एंड इमर्ज और सोशल चेंजेस एंड इमर्जेंस ऑफ सोशियोलॉजी इन इंडिया। तो ये कुछ सब्जेक्ट है जो तो मैं बोल सकती हूँ कि कॉन्सेप्ट्स है, इनको समझना बहुत जरूरी है। Why entering into the subject is difficult, मैंने इस पर चर्चा पहले ही करी है कि लोग अक्सर अपने कॉमन सेंस अंडरस्टैंडिंग से इसको जोड़ते हैं और इसको सोशियोलॉजिकल वे में नहीं पढ़ते हैं। ये कुछ डिफिकल्टीज है, सोशियोलॉजिकल थिंकर्स को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, कुछ नोट्स बनाना इन सब थिंकर्स के लिए बहुत अगेन इंपॉर्टेंट है, और ये आप ही के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको अपनी लाइफ में क्या चाहिए। आप जितनी मेहनत करेंगे, जितना एफर्ट्स लगाएंगे और जितना स्मार्टली रैशनलाइज वे में अपनी प्रिपरेशन करेंगे, यह सोशियोलॉजी बहुत स्कोरिंग सब्जेक्ट है। ये कहना गलत तो नहीं है कि सोशियोलॉजी का सब्जेक्ट या उसकी टॉपिक्स या उसका सिलेबस बहुत डिफिकल्ट नहीं है, बहुत इजी है या सिंपल है, लेकिन सिंपल आपको खुद बनाना पड़ता है, स्कोरिंग आपको खुद बनाना पड़ता है। मैंने जो बुक सजेस्ट करी है, प्रिंसिपल्स ऑफ सोशियोलॉजी विद एन इंट्रोडक्शन टू सोशियोलॉजिकल थॉट, सी एन शंकर राव की, आप कोई और भी बुक ले सकते हैं, मार्केट में बहुत सारी बुक्स हैं, लेकिन प्लीज आप वो ऑथर को जरूर देखें कि वो ऑथर कौन है। सोशियोलॉजी आप डू नॉट टेक एनी बुक जस्ट लाइक दैट। जॉर्ज रिट्जर की बुक बहुत अच्छी है, और भी बहुत सोशियोलॉजिस्ट हैं, आप सोशियोलॉजिस्ट की बुक लीजिए सोशियोलॉजी को समझने के लिए। PhD होल्डर्स हो, बहुत डाइवर्स बुक्स लिखी हो, क्योंकि आपको एक डीप अंडरस्टैंडिंग की जरूरत है। मार्केट्स में बहुत लोगों के नोट्स अवेलेबल हैं, कुछ लोग टॉप करते हैं, फिर वो कोलैबोरेशन करते हैं पब्लिशिंग हाउस के साथ।
आई डू नॉट नो कितना वो थिंकर्स कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं, और फिर लेकिन मार्केट में ऐसी बहुत सारी बुक्स हैं. आपको समझना है, खुद समझना होगा कि सोशियोलॉजी कोई भी ऑप्शनल सब्जेक्ट एक बुक से नहीं हो सकती है. मॉडर्निटी पढ़ने के लिए ही, मॉडर्निटी का मतलब क्या है उसके लिए आपको रिनाइसेंस समझना होगा, एनलाइटनमेंट समझना होगा. आपको समझना होगा सोशल प्रॉब्लम्स दैट अकर्ड एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम, क्लासिकल थिंकर्स. तो आप कैसे कह सकते हैं कि कोई एक बुक आपको पूरी कॉम्प्रिहेंसिव अंडरस्टैंडिंग सोशियोलॉजी की दे देगी? अगर ये जो एक प्रॉपर मिथ्स है जिसमें लोग सोचते हैं कि हमें सिलेबस बहुत जल्दी जल्दी कवर अप करना है, उसके वजह से होता क्या है कि आप लोग अपनी नॉलेज बेस को नहीं बढ़ाते हैं, और जो भी मार्केट में बुक्स मिलती है, कोई मॉडल आंसर्स के ऊपर बुक मिलती है, आप उससे अपना सिलेबस कवर अप करना चाहते हैं. ये एक बहुत गलत थॉट है. मैं ये नहीं कहती कि आप सीएन शंकर राव को ही लीजिए, लेकिन आप कोई और बुक लीजिए. आप अपने सिलेबस को पहले अच्छे से समझिए कि सिलेबस क्या है, एक टॉपिक का क्या आउटकम है, उसका डिमांड क्या है, उसको पहले समझिए, फिर उसके बाद अपनी स्ट्रैटेजी बनाइए. कुछ टॉपिक्स किसी अच्छे, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक इस थॉट प्रोसेस को क्लैरिटी देती हूँ. जब हम इंडियन सोसाइटी को पढ़ते हैं, समझते हैं, उसमें बहुत सारे थिंकर्स हैं जिनका एक रिफ्लेक्शन है. कास्ट सिस्टम इंडियन सोसाइटी का इंटीग्रल पार्ट है. इनफैक्ट वेस्टर्नाइजेशन के लिए इंडियंस अलग हैं ही क्यों, वो अलग हैं हमारे कास्ट सिस्टम के लिए. कास्ट सिस्टम को अगर हम समझते हैं तो थिंकर्स, सोशोलॉजिस्ट, वेरियस वेस्टर्न थिंकर्स थिंक दैट इट वॉज अ टूल ऑफ डिस्क्रिमिनेशन. ये अनटचेबिलिटी के प्रैक्टिसेस थी और ये बहुत गलत सिस्टम था. ये एक नज़रिया है देखने का, जो कि सही भी हो सकता है, गलत भी. लेकिन एक और नज़रिया है कि कास्ट सिस्टम ने हमारे भारतीय समाज को काफ़ी हद तक, बहुत सेंचुरीज तक इंटीग्रेटेड करके रखा था. एंड्रू बैटेल ने ये बात कही है. एम एन श्रीनिवास का क्या इस कास्ट के ऊपर क्या रोल था, क्या वो बोलना चाहते थे जब उन्होंने संस्कृताइजेशन की बात करी? मजुमदार ने क्या बात कही? डीपी मुखर्जी का क्या कहना था? गौस अंसारी जो कास्ट को मुसलमानों के ऊपर पढ़ रहे हैं, उनका क्या कहना था? पसमांदा मुस्लिम्स, सिख्स, दलित, क्रिश्चियन दलित. तो कास्ट सिर्फ मुसलमानों में या आप कह सकते हो सिख्स में नहीं है, कास्ट तो अब इंडिजीनियस ट्राइब्स के लोगों में भी आ रहा है, और ये कंटेम्प्रेरी की बात कर रही हूं. तो क्या ये सारे टॉपिक्स आपकी एक बुक में कवर अप हो जाएगी? नहीं हो पाएगी. सोशियोलॉजी आपका स्कोरिंग तब बनता है जब आप अपने करंट अफेयर्स को, अपनी करंट नॉलेज को सोशियोलॉजी के कॉन्सेप्ट से जोड़ते हैं. इसीलिए बहुत जरूरी है मैगजीन्स को भी पढ़ना. कुरुक्षेत्र अगर हम पढ़ते हैं तो हमें ग्रामीण समाज, रूरल समाज में क्या इश्यूज हैं उसको हम समझ सकते हैं. पेपर टू हमारा वहाँ से क्लियर हो सकता है, वहाँ से हम बहुत अच्छे यू नो पॉइंट्स बना सकते हैं. इकोनॉमिकल पॉलिटिकल वीकली, द हिंदू जो अक्सर यूपीएससी के एस्पिरेंट्स पढ़ते हैं, बहुत सारी और भी न्यूज़पेपर्स हैं जो हम लोग पढ़ते हैं, तो वो कैसे अपने समाज, अपनी ये सारे सोशल इश्यूज हम अपने सोशियोलॉजी सब्जेक्ट में लेके आएंगे, ये समझना बहुत इम्पॉर्टेंट है. इसीलिए मैंने कुछ ही बुक्स रेफर करी है, और अगेन आप लोग डिपेंड, आप लोग को इन्हीं बुक पे डिपेंड नहीं होना है. आप खुद अपने आप को स्मार्ट वे में कोई एक कॉन्सेप्ट की बुक्स उठाइए जिसमें आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो, उसके आप नोट्स बनाइए, और उसके बाद उसे करंट अफेयर से रिलेट करने की कोशिश कीजिए. फिर भी अगर मुझे कोई बुक रेफर ही करनी है तो इंडियन सोसाइटी कंटिन्यूटी एंड चेंज नदीम हसनैन एंड देन सम रेफरेंस मटेरियल आई वुड से, ये दोनों बुक्स आई थिंक एक बेस बनाने के लिए बहुत रेडी है. एक बुक्स या फिर सेट ऑफ बुक्स विच आई वुड से आप लोगों को पढ़ना चाहिए, वो 11th एंड 12th क्लास एनसीईआरटी ऑफ सोशियोलॉजी. इतना ही अगर आपने पढ़ लिया और उसके बैकअप क्वेश्चंस आंसर्स कर लिए आंसर राइटिंग के साथ, बहुत कुछ कवर अप हो जाएगा. ये सिलेबस है सोशियोलॉजी का, जिसके ऊपर मैं दोबारा से एक वीडियो बनाऊंगी. आज मैं सिलेबस पे चर्चा नहीं करूंगी, लेकिन एक टॉपिक को मैं आपको समझाना चाहूंगी.
For example, the first topic of sociology is modernity and social changes and emergence of sociology. ये है हमारा पहला टॉपिक. आपको समझना चाहिए एपिस्टेमोलॉजिकल अंडरस्टैंडिंग ऑफ मॉडर्निटी. मॉडर्निटी की शुरुआत कब और कैसे हुई. मॉडर्निटी का मतलब है बदलाव. ये बदलाव कब हुआ. बदलाव तो तब भी हुआ पैलियोलिथिक स्टेज पे जब हम एक ऑस्ट्रेलोपिथिकस जब हम थे, जब इवोल्यूशन हो रहा था, ह्यूमन इवोल्यूशन हो रहा था. ऑस्ट्रेलोपिथिकस से हम लोग कैसे कैसे इवॉल्व हो रहे हैं. हम होमो हैबिलिस आए, होमो इरेक्टस बने, होमो सेपियंस सेपियंस बने, नियंडरथल बने. हर एक स्टेज पे बदलाव तो था ना, कुछ मॉडर्न तो था. तो मॉडर्निटी को समझने के लिए बहुत पर्सपेक्टिव्स हैं. अगर ये थॉट प्रोसेस मत लेके आना कि इस मॉडर्निटी को समझने के लिए इतना कुछ पढ़ना पड़ेगा तो सिलेबस कैसे कवर अप होगा, तो और पेपर्स के लिए कैसे पढ़ेंगे. जो मार्केट में गुरु बैठे हैं वो आपको यही समझाएंगे, अरे इतने टाइम में आपका सिलेबस कवर अप कैसे हो जाएगा अगर तुम 6 महीने 7 महीने पढ़ रहे हो. तो उनको ये जवाब देना चाहिए कि ये ऑप्शनल है. ऑप्शनल हमारा रैंक डिसाइड करता है और सोशियोलॉजी का ऑप्शनल डायरेक्टली आपको एसे में हेल्प करेगा, एथिक्स में हेल्प करेगा, इंटरव्यू में भी हेल्प करेगा. अगर ये अप्रोच लेके चलोगे तो वाकई में सोशियोलॉजी बहुत स्कोरिंग सब्जेक्ट है. तो क्या फैक्टर्स हैं मॉडर्निटी के, सोशल और पॉलिटिकल चेंजेस क्या हुए, प्रॉब्लम्स क्या थी 19th century की, किस तरीके से सोशियोलॉजी इमर्ज हुआ, और एक मॉडल आंसर हर एक स्मॉल टॉपिक्स का आपके पास रेडी होना चाहिए. सो जिसमें आप मॉडर्निटी को एक्सप्लेन करेंगे. मॉडर्निटी के फैक्टर्स में रिनेसेंस आता है, एनलाइटनमेंट आता है, फ्रेंच रेवोल्यूशन, नीड्स एंड पॉलिटिकल चेंजेस, नीड्स ऑफ सोशियोलॉजी एज अ डिसिप्लिन, रिफ्लेक्शन ऑन क्लासिकल थ्योरी. ये कुछ टॉपिक्स हैं जो आपके टॉपिक 1 का डिमांड है. जैसे मैंने कहा ना, डिमांड एंड सप्लाई कॉन्सेप्ट है ना इकोनॉमिक्स में, तो चाहिए क्या यूपीएससी को. यूपीएससी की डिमांड इतनी ही है कि आप जब अपने आंसर्स लिखें तो वो रटा रटाया नहीं होना चाहिए, वो किसी और का थॉट प्रोसेस नहीं होना चाहिए. आप अपने खुद ओरिजिनल उस पर आंसर लिखिए. यूपीएससी की खासियत है कि वो एक ही टॉपिक पे अलग अलग तरीके से क्वेश्चन फ्रेम करता है. तो रटने की क्या जरूरत है, किसी भी बुक किसी ने टॉप किया है, कोई रैंक 1 आया है, कोई रैंक 2 आया है, उसने बुक्स लिख दी है, अच्छी बात है, हेल्प आप लो, उनको रेफर करो. लेकिन वही उनकी जर्नी अलग है, उनके एक्सपीरियंसेस अलग है, उनके जीन्स अलग है, उनके बॉडी में वो अलग तरीके से सोचते हैं. आप उनसे इंस्पायर्ड हो सकते हैं, आप उनसे अच्छे पॉइंट्स ले सकते हैं, लेकिन आपकी जर्नी अलग है. यही मेरा मकसद है बार बार इस बात को बोलने के लिए कि हैव योर ओन थॉट प्रोसेस. कुछ थिंकर्स आपके रेडी होने चाहिए. एट द सेम टाइम प्रीवियस ईयर रिलेटेड क्वेश्चंस आपको समझ में आना चाहिए. जैसे एक क्वेश्चन आया 2021 में, यूरोप वॉज द फर्स्ट एंड ओनली प्लेस वेयर मॉडर्निटी इमर्ज. और भी बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं, लेकिन इस क्वेश्चन को आप आंसर कैसे करेंगे. तो नॉलेज तो हमारे पास अब बहुत है, हमने पढ़ ली है, बुक्स पढ़ लिया, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी है, लेकिन 150 वर्ड में या 250 से 280 वर्ड्स में अपने आंसर को कैसे लिखेंगे, ये इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि यही डिसाइड करेगा कि आपके पास कितनी नॉलेज है. तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो मैंने आज एक्सप्लेन किया है. हर एक टॉपिक का आप समरी लिखिए और अपने प्रिपरेशन को बहुत ही ज़्यादा सिस्टमैटिक बनाइए, साइंटिफिक बनाइए, जिससे आपकी प्रिपरेशन अच्छी रहे. तो आज के लिए बस इतना ही. नेक्स्ट टाइम मैं सिलेबस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को और डिस्कस करेंगे और इसके बाद हम अपने यूपीएससी सिलेबस को आगे बढ़ाएंगे. थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन सोशियोलॉजी क्लब. अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी, आपको लगा कि मैंने आपको कुछ भी अच्छा एक्सप्लेन करा है, तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिए और शेयर भी कीजिए. सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को ताकि और इसके बेनिफिट्स और भी एस्पिरेंट्स उठाए और मुझे भी इसका बेनिफिट मिले, जो मैं चाहती हूँ, दैट यू नो द नॉलेज शुड बी अवेलेबल
for like known to everyone, and they must understand a proper strategies to cover this syllabus, to cover this subject. So usme mujhe bhi help mile. Thank you so much.